वेलकम फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम सीखेंगे हम ऑडेसिटी में जो ऑडियो फाइल होती है उसमें से हम लिप साउंड्स और ब्रीदिंग कैसे रिमूव कर सकते हैं इस सॉफ्टवेयर के जरिए। तो सबसे पहले ये एक्सप्लेन करने के लिए हम इसमें एक छोटी सी रिकॉर्डिंग करते हैं, उसी में से हम रिमूव करने वाले हैं लिप साउंड्स और ब्रीदिंग। तो हम एक बार शुरू करते हैं। यहाँ पे आपको रिकॉर्ड का ऑप्शन दिख रहा है, इस पे एक बार हमने क्लिक किया। हेलो एंड थैंक यू फॉर कॉलिंग कंपनी। If you know the extension of the person you wish to reach, please enter it now. To speak with the operator, press 0 at any time. For sales, press 1. तो हमने रिकॉर्डिंग अभी रोक दी है। अब एक बार हम कुछ इसमें इफेक्ट्स डाल लेते हैं ताकि हमें सारी चीजें इसमें बारीकी से नजर आएंगी। तो हमने रिकॉर्ड कर लिया, इसको एक बार हमने नॉर्मलाइज कर लिया। तो सबसे पहले ब्रीदिंग वगैरह निकालने से पहले हमें जाहिर सी बात है पहले इसमें से नॉइज निकालनी चाहिए। तो ये आपको दिख रहा है यहाँ पे ये नॉइज है सारी। तो सबसे पहले हमने सेगमेंट सिलेक्ट किया छोटा सा इसका, उसके बाद हम नॉइज रिडक्शन पे गए, फिर गेट नॉइज प्रोफाइल। अब आपने पूरी फाइल सिलेक्ट की, उसके बाद नॉइज रिडक्शन और ओके। अब जो है इसमें से नॉइज काफी जा चुकी है। हेलो एंड थैंक यू फॉर कॉलिंग कंपनी। If you know the extension of the person you wish to reach, please enter it now. To speak. अब एक बात आप देखिए, यहाँ पे छोटा सा आपको दिख रहा ना, ये नॉइस को हटाने के बाद भी ये छोटी छोटी चीजें रह गई हैं। ये जो है ये क्या है, ये ब्रीदिंग का साउंड है छोटा सा। तो ये हटाने का सबसे बढ़िया तरीका है, आपको यहाँ पे एक ऑप्शन नजर आ रहा है साइलेंस ऑडियो। हमने साइलेंस किया, इससे ये हट गया। मतलब एक बार हम इसे प्ले करते हैं। टू स्पीक विद द ऑपरेटर, आप देख सकते हैं। तो इसके बीच में जब भी आप लाइनें रिकॉर्ड करते हैं, एक एक वेवफॉर्म के बीच में अगर छोटी सी भी नॉइज है, क्योंकि हम बार बार नॉइज रिडक्शन करेंगे तो ये सुनने में बाद में बहुत डल हो जाएगा। तो आपको बीच बीच में क्या करना चाहिए, साइलेंस कर दिया ऑडियो को। जैसे और आगे जाते हैं, सपोज करो जैसे ये इसके बीच में प्ले करके देखता हूँ, यहाँ पे भी देखते हैं ना छोटा सा एक साउंड आया, तो हमने दोबारा क्या किया, इसको साइलेंस कर दिया। और ऑब्वियसली जो हमारे काम का नहीं है उसको हमने यहाँ से डिलीट कर दिया। तो आपको ये याद रखना है, पहले नॉइज रिडक्शन कीजिए 1 या 2 बार मैक्सिमम। उसके बाद हर एक लाइन के बीच में जहां पे भी आपको लिप का साउंड आता है या फिर आपको ब्रीदिंग का साउंड आता है, वहां पे आपको करना है साइलेंस ऑडियो। सिर्फ इस पे क्लिक करना है, ये अपने आप साइलेंस हो जाएगा। और रीजन मैंने आपको ये बताया क्योंकि बार बार अगर आप नॉइज रिडक्शन करेंगे तो उसके बाद जो वेव फॉर्म होती है, जो ऑडियो फाइल होती है, वो बिल्कुल डल हो जाती है। उम्मीद है आपको ये वीडियो यूजफुल रहेगा। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।